ट्रेन में माइंस जेसीबी से कुछ इस प्रकार से लोड किया जाता है। ट्रेन आज बहुत ज़्यादा स्पीड थी, सेक्शन पूरा खाली मिल गया था और खाली मिलने के कारण बहुत ज़्यादा तेज़ी होने के कारण हम लोगों को ठंड भी लग रहा था। ठंड लगने के कारण हीटर अपना चालू किए और अच्छा से रहे। हेलो दोस्तों, मैं भारतीय रेलवे में असिस्टेंट लोको पायलट। मेरा ड्यूटी कुछ इस प्रकार से स्टार्ट हुआ। सबसे पहले जाकर अपना लोगों को बढ़िया से चेकअप किए। चेकअप करने के बाद कपल देख लिए। कपल में बहुत अच्छा से देखना पड़ता है। इसके बाद इस मालगाड़ी में कोयला लोड था। कोयला को अपना जगह पर डेस्टिनेशन में पहुंचाना था। तो नाइट के समय मिल गया। नाइट में बहुत अच्छा से ट्रेन निकला, बहुत अच्छा से।